लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और क्लिक करें बेल आइकॉन को ताकि आपको आने वाली वीडियोस मिलती रहें बिल्कुल फ्री। हिट द रेड बटन फॉर सब्सक्रिप्शन एंड क्लिक द बेल आइकन फॉर अपकमिंग वीडियोस, इट्स फ्री। ये पोएम या सॉन्ग इसे कह लें शेक्सपियर ने अपने फेमस प्ले एज यू लाइक इट में लिखी थी और इसका एक बैकग्राउंड है। ड्यूक फ्रेडरिक ने अपने भाई के थ्रोन पर कब्जा कर लिया था और उसे वहाँ से निकाल दिया था, तो ड्यूक सीनियर एग्ज़ाइल में फॉरेस्ट ऑफ एडन चले गए थे और वहाँ पे ड्यूक के साथ उनका एक वफादार था लॉर्ड एमियंस, वो भी उनके साथ चला गया था। उन्हें किसी ने भेजा नहीं था लेकिन अपनी मर्ज़ी से किया था। वहाँ ये एमियंस ही है जो ये सॉन्ग गाता है और इस सॉन्ग में पोएट ये दिखाने की कोशिश करता है कि आजकल सच्चे रिश्तों की दोस्ती की कोई अहमियत नहीं है और धोखा आम हो चुका है। वो बनावटी रिश्तों को और ऐसे रिश्ते दिल से नहीं बल्कि मतलब के लिए बनाए गए हों उनका जिक्र करता है और उनका कंपैरिजन सर्दियों की ठंडी हवा से करता है। फेक रिलेशनशिप वो सर्दियों की ठंडी हवा हैं जो ज़्यादा पेन देते हैं। पहले स्टैंजा में वो कहता है कि ब्लो ब्लो दाओ विंटर विंड दाओ आर्ट नॉट सो अनकाइंड एज मैज इन ग्रेटिट्यूड thy tooth is not so keen because thou art not seen although thy breath be rude. Hey ho sing hey ho unto the green holy, most friendship is feigning, most loving mere folly, then hey ho the holy, this life is most jolly. अब वो ठंडी हवा से कहता है कि तुम बहती रहो, तुम बहती रहो और तुम इतनी बेरहम नहीं हो और एक आदमी जितनी नाशुक्री नहीं हो। टूथ को सिंबल के तौर पर यूज़ किया है कि तुम्हारा दिया हुआ पेन इतना गहरा नहीं है, तुम्हारा दिया हुआ पेन इतना गहरा नहीं है क्योंकि तुम दिखती नहीं हो। यानी तकलीफ़ देने वाला दिखता हो तो ज़्यादा अफसोस होता है, तो हवा को कह रहा है कि तुम तो दिखती नहीं हो। और हवा नज़र नहीं आती लेकिन वो चुभती है, तकलीफ़ देती है, लेकिन स्पीकर को ज़्यादा दुख मतलब ही दोस्तों का है। फेनिंग का मतलब होता है बहानेबाजी करना या सिंसियर जो कोई नहीं होता। अब वो कहना की चाहता है कि ज़्यादातर जो दोस्ती है वो सिर्फ बहाना है, मतलब सच्चे दोस्त बहुत कम है और ज़्यादा प्यार एक बेवकूफ़ी है। मोस्ट लविंग मेयर फॉली, और यहाँ ज़िंदगी बहुत अच्छी है, वो फॉरेस्ट में है और यहाँ क्योंकि धोखेबाज लोग नहीं हैं इसलिए वो कह रहा है कि दिस लाइफ इज़ मोस्ट जॉली। इसके बाद वो कहता है कि फ्रीज फ्रीज दाओ बिटर स्काई दैट डोस्ट नॉट बाइट सो नाई एज बेनिफिट्स फॉरगॉट दाओ Thou the waters web, thy sting is not so sharp, as friends remember not, hey ho sing hey ho unto the green holy. ग्रीन होली जो है वो एवर ग्रीन प्लांट है, यानी हमेशा सब्ज रहने वाला। अब फिर वो आसमान से कहता है कि इन सर्दियों में अगर तुम जम भी जाओ, फ्रीज भी हो जाओ, तब भी इतनी तकलीफ़ नहीं होगी जितना कि एक एहसान फरामोश दोस्त से होती है। बेनिफिट्स फॉरगॉट यानी फ़ायदे लेकर भूलने वाले। फिर वो विंड से कहता है कि पानी को जमा भी देती है और उसकी शक्ल चेंज हो जाती है, लेकिन तुम्हारा ढंग इतना तेज़ नहीं है जितनी तकलीफ़ जब आपके दोस्त आपको भूल जाते हैं तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। यानी ऐसी तकलीफ़ कोई भी नहीं है जब दोस्त आपको भूल जाएं। और फिर वो यानी सर्द हवा से ज़्यादा तकलीफ़ सर्द चेहरे देते हैं जिनमें कोई फीलिंग नहीं होती। यानी जिन चेहरों में कोई इमोशंस नहीं होते तो वो ज़्यादा तकलीफ़ देते हैं, बजाय ये कि सर्दियों की ठंडी हवा हमें ऐसा लगता है वो तकलीफ़ देती है ज़्यादा, लेकिन ज़्यादा तकलीफ़ सर्द चेहरे यानी जिनमें कोई इमोशंस नहीं होते वो ज़्यादा तकलीफ़ देते हैं।